डिटेल पैकेज जो होगा उसमें यहाँ पे लेबल्स और सब कुछ मिलेगा आपको, जिसमें लिखा होगा उसका प्राइस पार्ट। जैसा कि हम आपको बता सकते हैं ये एक अफोर्डेबल फ़ोन है इनका Realme 1, काफ़ी अफोर्डेबल डिवाइस था, काफ़ी अच्छा था उसका फीचर्स और काफ़ी सस्ता था वो डिवाइस। और सेम इस डिवाइस के लिए हैं, काफ़ी अच्छे फीचर्स ऑफर कर रहे हैं, अफोर्डेबल प्राइस पे आपको मिलेगा। तो देखते हैं बॉक्स में आपको क्या क्या मिलता है। तो आप इन सब चैनल्स पे फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, यूट्यूब पे उसको फॉलो कर सकते हैं Realme मोबाइल्स को, अगर आप अपडेट्स जानना चाहते हैं उनके बारे में। यहाँ पे आपको मिलते हैं सिम इजेक्टर पेन और फिर मिलता है आपको एक केस जो कि क्लियर केस है। इसको मैं इस पैकेट से निकाल के आपको दिखा देता हूँ फटाफट से। तो कुछ ऐसा सा केस आपको बॉक्स के अंदर मिलता है। फिर मिलता है आपको ये ब्यूटीफुल Realme 2 का डिवाइस, जिसमें कंपनी ने आपको दिया है फिंगरप्रिंट सेंसर भी। कुछ यूजर्स ने Realme 1 में बोला था कि फिंगरप्रिंट सेंसर चाहिए, कंपनी ने वो चीज़ सुनी और आपको दिया है फिंगरप्रिंट सेंसर। अगेन इसका बैक आप देख सकते हैं, डायमंड पैटर्न जैसा बैक है जैसा Realme 1 में था, काफ़ी हद तक सिमिलर है। इसके बारे में हम और बात करेंगे, फटाफट से देख लेते हैं बाकी क्या चीज़ें मिलती हैं आपको। तो यहाँ पे आपको मिलते हैं चार्जिंग अडेप्टर जो कि एक 5 वोल्ट 2 एम्प चार्जर है, और साथ में मिलती है USB केबल। तो ये सारी चीज़ आपको मिलती है बॉक्स के अंदर। आपको ईयरफोन्स नहीं मिलते, पर वो ठीक है, अफोर्डेबल सेगमेंट डिवाइस है। और ये सब चीज़ें आपको मिलेंगी अगर आप बाय करते हैं Realme 2 डिवाइस इंडिया में। फटाफट से डिवाइस को सेटअप करते हैं, फिर बात करते हैं इसके फीचर्स की। तो ये रहा Realme 2 स्मार्टफोन, और अब बात करेंगे इसके फीचर्स की। और फीचर्स के हमारे हिसाब से ये थोड़ा सा डिफरेंट सेगमेंट का डिवाइस रहेगा। ये एक्चुअली Realme 1 का सक्सेसर नहीं लगता। आगे की साइड आपको मिलता है ये 6.2 इंच का HD+ डिस्प्ले, जिसमें आपको मिलती है 1520x720 पिक्सल की रेजोल्यूशन। ये 19:9 एस्पेक्ट रेशियो का डिस्प्ले है। अगर हम Realme 1 की बात करें तो उसमें आपको मिलता था फुल HD+ डिस्प्ले। अब आप देख सकते हैं व्यूइंग एंगल्स अच्छे हैं, यहाँ पे काफ़ी विविड डिस्प्ले है, कोई डिस्प्ले में कमी नहीं लगी हमें। और यहाँ पे आपको फ्रंट में नॉच भी मिलता है डिस्प्ले में। अगेन ये एक मल्टीमीडिया कंजम्पशन के हिसाब से डिवाइस बना है, 720p रेजोल्यूशन है, पर काफ़ी अच्छी रहेगी वीडियोस के लिए, यूट्यूब वीडियोस हों, चाहे मूवीज़ हों, चाहे गेम्स हों। अब आपको यहाँ पे मिलती है पॉलीकार्बोनेट बॉडी। पीछे आपको ज़रूर ऐसा लगता है कि ग्लास है, पर ये पॉलीकार्बोनेट है। इस बार आपको पीछे की साइड फिंगरप्रिंट सेंसर, डुअल कैमरा और Realme की ब्रांडिंग मिलती है। अब ये तो रहा ब्लैक वेरिएंट, एक हमारे पास रेड वेरिएंट भी है जो कि आप देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर लगता है। रेड वेरिएंट थोड़ा ज़्यादा शाइन करता है, थोड़ा ज़्यादा ब्राइट लगता है। थोड़ा सा कंपैरिजन में हमें ये वाला वेरिएंट हल्का सा डल लगता है। तो अगर आप थोड़ा सा ज़्यादा ब्राइट कलर्स पसंद करते हैं तो शायद आपको रेड वेरिएंट पसंद आए। अगर थोड़ा डल या थोड़ा सटल कलर पसंद है तो आप ब्लैक की तरफ भी देख सकते हैं। तो डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी में फ़ोन हल्का फील होता है, ज़्यादा भारी फील नहीं होता, पर बिल्ड क्वालिटी थोड़ी सी बेटर हो सकती थी। पर अगेन ये एक वेरी अफोर्डेबल सेगमेंट में निकाल रही है कंपनी, तो उस हिसाब से इसका डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी ठीक है। अब हम बात करें इसके हार्डवेयर और परफॉर्मेंस की, तो हार्डवेयर में आपको मिलता है यहाँ पे स्नैपड्रैगन 450 प्रोसेसर, 3 GB रैम और 32 GB की स्टोरेज। एक वेरिएंट मिलेगा और एक मिलेगा 4 GB रैम और 64 GB की स्टोरेज वाला। 77,000 स्कोर करता है Antutu बेंचमार्क में। एंड्रॉयड 8.1 पे रन करता है, कंपनी का अपना UI है उसके ऊपर। यहाँ पर आप देख सकते हैं 4 में से लगभग 1.8 GB अवेलेबल है, 64 में से लगभग 45 GB अवेलेबल है, क्योंकि हमने कुछ गेम्स इसमें डाल रखे हैं। आपको यहाँ पे डेडिकेटेड माइक्रो SD कार्ड का सपोर्ट भी मिलता है, तो आप स्टोरेज आराम से एक्सपैंड कर सकते हैं। सेंसर्स में आपको सारे मेजर सेंसर्स मिलते हैं, चाहे वो एक्सेलेरोमीटर हो, जियोमैग्नेटिक रोटेशन हो, ग्रेविटी हो, जायरोस्कोप हो, स्टेप काउंटर, स्टेप डिटेक्शन, रोटेशन, कोई भी सेंसर हो। मल्टीटास्किंग ये आराम से हैंडल कर लेता है, कोई दिक्कत नहीं है। गेमिंग में आप देख सकते हैं एसफॉल्ट 8 जैसा गेम ये रन कर लेता है। इसके बाद दूसरे गेम्स जैसे कि PUBG मोबाइल भी इस पर चल रहे थे। आपको अगर डिटेल गेमिंग टेस्ट चाहिए तो हम अलग से दे देंगे, पर 450 डिसेंट प्रोसेसर है, ये गेम्स हैंडल कर सकता है। इतना ज़्यादा पावरफुल नहीं है कि आप हर चीज़ हाई सेटिंग्स पे एकदम एकदम मस्त ग्राफिक्स के साथ खेल सके, पर काम चल जाता है, गेम्स रन कर लेते हैं इस डिवाइस में। अब आए इसके कैमरा पे, तो कैमरा में आपको मिलता है 13+2 मेगापिक्सल का बैक कैमरा और आगे की साइड 8 मेगापिक्सल का कैमरा। और अगर हम कैमरा सैंपल्स की बात करें तो आप देख सकते हैं कुछ ऐसे सैंपल्स आपको मिलेंगे। तो कैमरा सैंपल्स ठीक है, पर हमें Realme 1 का कैमरा थोड़ा ज़्यादा बेटर लग रहा था। कंपनी से हमने जब पूछा तो उन्होंने हमें बताया था कि ये फाइनल सॉफ्टवेयर नहीं है, कैमरे के लिए अपडेट आएगा और कैमरा और इम्प्रूव होगा इस डिवाइस पे। स्पेशली जो इसका पोर्ट्रेट मोड है वो इतना इंप्रेसिव हमें नहीं लगा। फ्रंट कैमरा भी ठीक वर्क कर रहा है, पर अगेन इसका कैमरा और बेटर हो सकता था। स्पेशली अगर मैं जैसे ये कुछ पोर्ट्रेट मोड है तो आप इसमें देख सकते हैं एज डिटेक्शन इतनी ज़्यादा शार्प नहीं है। तो कैमरे के लिए हम अभी इसको दोबारा से टेस्ट करेंगे जब इसका सॉफ्टवेयर अपडेट आ जाएगा जो कंपनी ने बोला है। पर अभी के लिए कैमरा इसका एवरेज है और इतना ज़्यादा इंप्रेसिव हमें नहीं लगा।
फिंगरप्रिंट सेंसर इसमें सही वर्क करता है। फेस अनलॉक आपको यहाँ पे मिलता है, डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड मिलता है डुअल सिम के साथ। और बैटरी की बात करें तो कंपनी ने यहाँ पे एक अच्छी चीज़ करी है कि आपको 4230 mAh की बैटरी दी है, जो आपको आराम से एक दिन का बैटरी बैकअप दे देगी। ओवरऑल देखा जाए तो एक अच्छा अफोर्डेबल ऑप्शन है कंपनी की तरफ से। इस पर फिंगरप्रिंट सेंसर है, पर कुछ चेंजेस करे हैं यहाँ पे कंपनी ने। 6.2 इंच का डिस्प्ले दिया, पर वो HD प्लस डिस्प्ले है। प्रोसेसर थोड़ा सा डाउनग्रेड कर दिया है कंपनी ने, और उसके हिसाब से प्राइसिंग भी आप देख सकते हैं मार्केट में किस हिसाब से चेंज हुई है। तो इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में हम बात करेंगे इसके कलर कंपैरिजन की, और काफ़ी सारी वीडियोस हम लाने वाले हैं इसके अराउंड, तो आप सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।